बोलो आराम से भाई का तो बोलने लगे बात देख ले भैया धन्य भैया कहाँ रखोगे ठीक है 1 मिनट में पहले जगह बनाओ तुमको ठीक है ऐसे जगह होती है बड़ा काम अंदर आ जाइए मत अंदर आइए अंदर उतरना कहाँ है अंदर अंदर भैया मैंने खड़े के रख देते जिम्मेवारी तुम्हारी होगी रखने का अंदर अंदर जिम्मेवारी आप देख मोबाइल पानी अरे बाबू तनिया हो गई नाम तो क्या